किसी ने रास्ते में हमेशा यही करते हैं उल्टे काम। We enjoyed the poha and the bread omelette of the boat house. But house. Amazing boat house. Bye. हमने बहुत सारे कपड़े पुराने पहने हैं। अरे मेरी सॉक्स तो गंदी हो गई। मैं बिना सॉक्स के शूज पहन रही हूँ। ऐसे नहीं ऐसे पहने जाती शूज। मैं बेली पहन। कहाँ फेंकी ड्रॉप देखिए नीचे फेंक। 100 रुपए की ड्रॉप लेके आते नीचे फेंक दो। नहीं सॉक्स अगर एक बार पहन ली तो क्या हो गया? हाँ। स्मेल आ रही है। उठाना जरा इसमें देखिए होगा। ये क्या हो रहा है? ये क्या हो रहा है? और तूने सॉक्स कौन सी पहनी? विशु ले ले फिर। विशु? अरे वो नहीं ली जहाँ हम रुके थे, उसकी कब लेगा? अच्छी लगी है मानू। मुझे पता लास्ट में लगी।